हाँ है ना, इस कोना में एक बार नीचे से, ठीक है। बेटी ज्यादा मत खींच बने कि रे का ही काम यहाँ ना हाँ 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 कपिल भैया हाँ नहीं ऐसा नहीं, वो लग गया होगा और एक ठन्ना एक ही लगा। यहाँ बोल रही थी है बोर्ड नहीं दिखता है, एसी क्या है वो वायर, बोर्ड नहीं है कुछ भी। दो यहाँ के दो ऊपर, एक बड़े एसी लगा दे है नहीं, बड़े लाइट लगा दे छोटे लाइट लगा दे, तो बड़े लाइट लगा दे छोटे लाइट लगा हाँ जगह कम है नहीं, और दो छोटे ऊपर लगा दे।